संगीता जी, प्लीज़ पिक अप द कॉल। संगीता जी, कोई आपको याद कर रहा है, आपसे बात करना चाहता है, आपके पास कॉल लगाया है। संगीता जी, प्लीज़ कॉल उठाएं और बात करें। संगीता जी, प्लीज़ पिक अप द कॉल। संगीता जी, कोई आपको एक बार नहीं लगातार बार बार कॉल किए जा रहा है। संगीता जी, प्लीज़ कॉल उठाएं और बात करें। संगीता जी, प्लीज़ पिक अप द कॉल।